एक तन होने को मेरे यीशु ने बुलाया है। एक तन होने को मेरे यीशु ने बुलाया है। छोटी सी इमारत में आओ, आवाज आया है। लहू से धोकर मोल लिया है, पवित्र आत्मा मुझको बनाया। आगे से ताया देह हमारी, वचन का जीवन प्रकट किया। लहू से धोकर मोल लिया है, पवित्र आत्मा मुझको बनाया। आगे से ताया देह हमारी, वचन का जीवन प्रकट किया। जो कुछ भी खोया था मैंने उसे पूरा लौटाया है। जो कुछ भी खोया था मैंने उसे पूरा लौटाया है। देह बदलने को मेरे यीशु ने बुलाया है। देह बदलने को मेरे यीशु ने बुलाया है। छोटी सी इमारत में आओ, आवाज आया है। वाचा का संदूक दिल मेरा है, पवित्र स्थान में दाखिल हुआ। सारी व्यवस्था आज्ञा